सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। सो आज का हम वीडियो शुरू कर रहे हैं सीधा रात का 10:10 से शुरू कर रहे हैं। 10:10 PM से शुरू कर रहे हैं। और आप लोग गेस करके देखो हम कहाँ पे हैं अभी। ये सबको देख के आप सबको क्या लगता है मैं कहाँ पे हूँ? और फाइनली मैं बता ही देता हूँ मैं कहाँ पे हूँ। मैं और मेरा दोस्त सोलोमन मुझे ये यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। इसका भी एक यूट्यूब चैनल है, सोलोमन मुझे ऑफिशियल बोल के। आलंका आदि में लिखा है आई पे आलंका। एंड एंड यहाँ पे है आई पे अनलंको। हम लोग का आदि लैंग्वेज में आई पे अनलंको का मतलब है अच्छा से वापस जाओ बोल के। और आई पे आलंका बोल के वो जो आपको मतलब कि वेलकम, जैसे वेलकम करता है ना, अच्छा से आओ बोल के ऐसा। So guys, this is registration counter of 9 during Matkul General Conference 2024 A B C D E F। हमको तो पता नहीं है कि A B C D E F का मतलब, लेकिन कल पता चलेगा। इसके बाद यहाँ पे छोटा छोटा दुकान है और वहाँ पे एक लाइट हाउस है हम लोग का। और वहाँ पे जनरेटर भी है हम लोग का, बाई चांस इमरजेंसी होने से, लाइट का कुछ प्रॉब्लम होने से वहाँ पे एक जनरेटर भी है। इसके बाद हम लोग का यहाँ पे आज जो बेटा है यहाँ पे, हमने चेयर को भी नहीं रख के पूरा यहाँ पे ऐसे ही रख दिया। आप रख दो। नहीं नहीं, हम तो नहीं रख दिया लाए वो सबको। इसके बाद यहाँ पे क्या है पता नहीं, अभी यहाँ पे देखते हैं। आप लोग सोलोमन मुझे का चैनल देख के देखा है, बहुत फनी वीडियो बनाता है वो भी। आप लोग समय मिलने से जरूर वो सोलोमन मुझे ऑफिशियल को चेकआउट कर देना। और यहाँ पे क्या है, ओ यहाँ पे एक फोटो शूट वाला जगह है यहाँ पे। तो गाइस ये है हम लोग का फोटो शूट का जगह। वेरी नाइस गाइस। लेकिन लाइट ज्यादा ही हो गया, लो हो गया। हाँ, यहाँ पे आप ऐसा बेच सकता है। यहाँ पे आप लोग सोच रहे हो कि ये कैसे बना है, ये जो ये बेम्बू से बना है क्या? देखिएगा, हाँ ये बेम्बू से बना है। ये बेम्बू को ऐसा पहले एक स्टिक काटते हैं, जैसे ऐसा स्टिक काट के उसको ऐसे ऐसा करके रस्सी ऐसा बनाता है वापस। बस्ती का लास्ट साइड में ये जगह प्लेस, जो शांति भी है, अच्छा है। साउंड सिस्टम भी मतलब कि बस्ती वालों को डिस्टर्ब नहीं करेगा। सबसे दूर भी है और अभी एग्जाम भी आ रहा है, वो सब के लिए भी सही है। आई मीन साउंड सिस्टम ज्यादा वो लोग को इफेक्ट नहीं करेगा जो पढ़ाई करते हैं रात में। इसके बाद हम लोग सीधा अभी यहाँ से चलते हैं स्टेज में, जहाँ पे कल मीटिंग सीटिंग होगा। गुदुम होगा, गुदुम मीवो को मतलब। अभी मेरा वीडियो को तो सब लोग तो जितना भी मेरा वीडियो देखे सब लोग अधीने है। सो हम मीवो का मतलब आप लोग को बताते हैं। मीवो का मतलब है मेहमान, जो बाहर से आता है वो सबको बोलते हैं मीवो। ओके गाइस, तो ये चेयर अभी भी अरेंज नहीं किया, ऐसे ही रखे। स्टेज कुछ इस तरह है जहाँ में कल सब कुछ होगा। इतना बड़ा है, कैमरे में थोड़ा छोटा देख रहा है बल्कि। और यहाँ पे हम लोग का प्ले होस्टिंग जगह है। कल यहाँ पे हम लोग प्ले होस्टिंग करेंगे। येलो पिंक व्हाइट, येलो पिंक। अब बैनर तो हम ऑफ कोर्स दिखाएगा ना बाबा। चलो अभी बैनर, ये क्या रूम है बाबा? व्हाट इज? अच्छा अच्छा, कोई बड़ा सिंगर आएगा क्या? तो ये हम लोग का अडी का पहचान है, अडी का लुक। ए, ये हम लोग का जो भी हम लोग का आई तो अडी का, मैं इसको काट कर लेगा ना बाद में। अडी का ये है अडी का लोग, ये पुराना जमाना वाला अडी का लोग। आजकल तो कोट शॉट होकर के क्या क्या हो गया अडी का लोग भी। और वहाँ पे 9 जरिंग मटकर जनरल कॉन्फ्रेंस, बस इतना ही था। इसके बाद यहाँ पे वो जो आदि का लुक है वो लड़का लुक पहनता है, और ये लड़की का आदि का लुक, इसको गाला बोलता है। हम लोग आदि में इसको गाला। कभी छोटा बच्चा का होता होगा ना ये।
सुंदर है ना। यारा तेरे सदके इश्क सिखा मैं तो आई जग तज के इश्क सिखा मैं तो यारा तेरे सदके इश्क सिखा मैं तो आई